Hello students, how are you? Are you happy with my previous video? So now let's start our 8th standard's first chapter. This is from Punjab School Education Board. This is your book. See, this is your book. And first chapter, this is about Abdul Hamid. Abdul Hamid was a great soldier. He was from Punjab and he is just nearby Amritsar. The name of the village that he belonged, it was Chima. So it's a story about him. And Mr. Verma, he is holding a class. He is having a class 8th and he is going to tell everything about Abdul Hamid. So the chapter is very interesting and we must know something about our great soldiers. So let's start the chapter. In the first, you will see some lines are in italicized words and this shows this is in past tense. This is a class 8. Mr. Verma, the class teacher, is telling a class a story and it's a story of a brave soldier named Abdul Hamid. He was a company quartermaster Havaldar in Indian Army and he was a very brave soldier. He fought in 1965 war between India and Pakistan. So this is Abdul Hamid, who was a young war, a young thi, jo 1965 ki jo war thi, India and Pakistan ke beech mein, usme isne bahut achha apna role jo ada kiya tha. और वो कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार था इंडियन आर्मी में. नाउ लेट्स सी दिस चैप्टर इज लाइक जैसे कि हमारे सामने ये सब चीजें हैपन हो रही हैं कि मे बी द क्लासेस इन द ऑडियो विजुअल रूम. द चैप्टर इज रिटन इन सच अ वे. नाउ मिस्टर वर्मा इज अ क्लास टीचर एंड ही सेज इट्स अर्ली मॉर्निंग ऑफ 10th September 1965. इंडिया इज फाइटिंग अगेंस्ट पाकिस्तान. A Pakistani regiment of patent tanks is marching on Begum Amritsar Road in Khemkaran sector of India. ये सुबह 10 सितंबर 1965 की सुबह की बात है कि जो इंडिया जो था वो पाकिस्तान के अगेंस्ट युद्ध करने जा रहा था और पाकिस्तानी रेजिमेंट के जो पेटेंट टैंक्स थे वो Begum Amritsar Road पर वो चल रहे थे वहाँ पे. In Khemkaran sector of India, ये Khemkaran sector की बात है. It has reached village named Chima और ये ऐसे करते करते Chima village में पहुँच गए. This village is on the border and in this sector the battle has been going on September 6. 6 September से ये युद्ध चल रहा था और आज 10 September का दिन है. Here Havaldar Abdul Hamid of 4 grenadiers and other soldiers of his company are waiting to face Pakistani army. अब आप यहाँ पे देखेंगे कि जो हवलदार अब्दुल हमीद थे वो 4 ग्रेनेडियर्स और उनके जो सोल्जर्स थे वो सभी पाकिस्तानी आर्मी को फेस करने के लिए वहाँ वेट कर रहे थे. एंड ब्रेव अब्दुल हमीद इज सिटिंग इन अ जीप. और जो अब्दुल हमीद थे बहुत बहादुर थे वो जीप में बैठे हुए थे. ही हैज़ अ स्पेशल गन. उनके पास स्पेशल गन्स थी. यू नो वेरी वेल कि जो सोल्जर्स होते हैं इनके पास नॉर्मल गन्स नहीं होती हैं. इनको गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही अच्छे वेपन्स जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि वो अपना बहुत अच्छा प्रदर्शन करें युद्ध में, युद्ध के मैदान में अपने एनिमीज के साथ. द पेटेंट टैंक्स ऑफ पाकिस्तानी आर्मी आर नॉट वेरी फार फ्रॉम हिम. अब देखिए ये जो पेटेंट टैंक्स थे ये बहुत पावरफुल और बहुत डेंजरस टैंक्स थे और जो ज़्यादा दूर नहीं थे इनसे, काफ़ी क्लोज थे. He could hit the tank with his gun if he wanted to. और इतने नज़दीक थे कि अगर अब्दुल हमीद चाहते तो उन टैंक्स को बहुत ही जल्दी हिट कर सकते थे. He is a good shot. वो बहुत ही पक्के निशानची थे. And he doesn't want to waste his shots. लेकिन वो अपना एक भी शॉट ऐसे वेस्ट नहीं करना चाहते थे. He wants to hit each tank with his shot. The Pakistani tanks are very powerful and dangerous. You know, ये जो पाकिस्तानी टैंक्स थे ये बहुत ही डेंजरस, बहुत ही खतरनाक थे और बहुत शक्तिशाली भी थे.
They are coming nearer and nearer and they are firing continually. वो नजदीक आते जा रहे थे और लगातार firing करते जा रहे थे. Brave Abdul Hamid marches forward. Abdul Hamid आगे बढ़ते ही जा रहे थे. वो बढ़ते गए and he sees Pakistani tank. उनको Pakistani tank जो था वो clear नजर आना शुरू हो गया. He turns his gun and fires a shot and wow, the tank catches fire. उन्होंने अपनी गन पकड़ी और शॉट किया और देखिए ऐसा पक्का शॉट लगा कि टैंक को आग ने पकड़ लिया. इट गोज अप इन फ्लेम्स और आग की लपटें जो थी वो दिखाई देने लगी. ऑल द सोल्जर्स ऑफ अब्दुल हमीद्स कंपनी आर सो हैप्पी. अब्दुल हमीद के जितने भी सैनिक थे वो बहुत खुश हो गए हैं. Now Ajit is a student like you, as we are having the class, you must be having some question in your mind. So Ajit, he stood up and he asked, sir, was he such a good shot? क्या वो वाकई बहुत अच्छा निशानेबाज था? Mr. Varma, oh yes, he was. He was a crack shot. Once at night, he shot a bird, just hearing its sound. सच में वो तो बहुत ही बढ़िया निशानेबाज था. एक रात उसने सिर्फ एक बर्ड की आवाज से ही उसको शॉट शूट कर दिया. सुरेश another student stands and he asked, really sir, सच में सर? Mr. Verma, listen further. Now he sees another tank. Now उसको एक another दूसरा tank दिखाई देता है. Abdul Hamid fires and bursts into a flames. Abdul Hamid उसको फिर शॉट करता है और वो भी आग की लपटों से गिर जाता है. Four more tanks are seen. अब उनको एक के बाद चार tanks जो है वो दिखाई दे रहे हैं. They want to attack Abdul Hamid's company and kill him. वो चाहते थे कि अब्दुल हमीद के साथ जितने भी soldiers थे वो उन सबको मार गिराए. He is their biggest enemy. वो उनका सबसे बड़ा enemy है. They turn the guns in their tanks towards him. But before they can fire, Abdul Hamid hits the third tank also. अब वो सामना करने के लिए ready हैं, लेकिन इससे पहले अब्दुल हमीद जो है वो अपने टैंक जो थर्ड टैंक है उसको भी फायर कर देता है, शॉट कर देता है और उसको आग लग जाती है. एंड देयर इट गोज, इट हैज गॉट फायर. फ्लेम्स आर राइजिंग हाई अप इनटू द स्काई. और आग की लपटें जो है वो आकाश को छूने लग जाती है, जा रही है. बट अलास, वन शेल ऑफ एनिमी हिट्स हिज जीप. लेकिन वो एक शेल जो थी वो बहुत जोर से आकर अब्दुल हमीद की जीप को लग जाती है. द ब्रेव हीरो फॉल्स डाउन. और ये बहादुर सिपाही नीचे गिर जाता है. ही इज बैडली वाउंडेड बट ही डज नॉट लूज हार्ट. उसका बहुत बहुत बुरी तरह से जख्मी होता है लेकिन वो अपना दिल छोटा नहीं करता, हिम्मत नहीं हारता. ही डजंट लूज हार्ट. वो अपनी हिम्मत नहीं छोड़ता. ही ऑर्डर्स हिज सोल्जर्स मूव फॉरवर्ड फाइट ऑन. वो अपने सोल्जर्स को हुक्म देता है, ऑर्डर करता है कि तुम आगे बढ़ते जाओ और लड़ाई करते जाओ. अजीत अगेन, ही इज अ वेरी क्यूरियस स्टूडेंट यू नो, एंड ही अगेन स्टूड अप एंड ही आस्क्ड, व्हाट अ ब्रेव सोल्जर ही वाज. इट्स देयर इज अ साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, यू कैन सी एट द बैक ऑफ द सेंटेंस, एंड ऑफ द सेंटेंस देयर इज अ साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन व्हिच शोस दैट ही वाज वेरी मच सरप्राइज्ड. Mr. Verma, yes, indeed, his soldier loved him. वो इतना बढ़िया soldier, इतना बढ़िया commander था कि उसके soldiers उसको बहुत प्यार करते थे. They obeyed his orders and fought bravely. They know कि उनका जो head है, leader है, commander है, वो बहुत बुरी तरह से जख्मी है. लेकिन उसको order है कि move forward and fight on. कि तुम आगे बढ़ो और लड़ाई करो, मेरी चिंता मत करो. Now some more tanks of enemy were destroyed. अब कुछ और टैंक जो थे उनको नष्ट किया गया. पाकिस्तानी सोल्जर्स गॉट अफ्रेड एंड दे फ्लेड अवे. अब पाकिस्तानी सोल्जर्स को तो हाथों उनको तो बहुत बुरा लग रहा था ना कि एक के बाद एक उनके ऊपर अटैक्स होते जा रहे थे. ही वॉज अवॉर्डेड देन द ब्रेव सोल्जर ऑफ इंडियन आर्मी डाइड फॉर हिज कंट्री. और ऐसा करते करते ये बहादुर सैनिक, भारत का बहादुर सैनिक जो था वो वीर गति को प्राप्त हो गया. ही वॉज अवॉर्डेड द परम वीर चक्र पोस्टमसली. और उसको
परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया उसकी मृत्यु के उसकी शहादत के बाद. पोस्टमसली इज द आफ्टर द डेथ एंड अवार्ड इज एक सम्मान जो उनको मिला वो उनकी डेथ के बाद मिला. हिज नेम विल ऑलवेज बी रिमेम्बर्ड बाय द पीपल ऑफ हिज कंट्री. और उनका जो नाम है दुनिया में हर जगह याद किया जाएगा. हिज विलेज हैज बीन नेम्ड अब्दुल हमीद आफ्टर हिज नेम. और उसका जो विलेज था उसको उन्होंने हमीद गांव का नाम दे दिया. होप यू हैव अंडरस्टूड द चैप्टर एंड नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डू द क्वेश्चन आंसर्स. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.